फैक्ट नंबर 1। आपका मुंह हर दिन कम से कम 1 लीटर सलाइवा प्रोड्यूस करता है। फैक्ट 2। हमारा दिल एक साल में 35 मिलियन बार धड़कता है। फैक्ट 3। हमारा नोज 1 ट्रिलियन डिफरेंट सेंट रिकॉग्नाइज कर सकता है। फैक्ट 4। एक आदमी हर दिन औसतन 20,000 बार सांस लेता है। फैक्ट 5। अगर हम शरीर के सारे नस को जोड़ दें तो उसकी लंबाई 75 किलोमीटर तक होगी। फैक्ट 6। आपका हाथ का नाखून आपके पैर के नाखून से 4 गुना जल्दी बड़े होते हैं। फैक्ट 7। आपका लेफ्ट तरफ का लंग आपके राइट तरफ के लंग से 10% साइज में छोटा है। फैक्ट 8। आपका हड्डी कंक्रीट से भी 4 गुना ज़्यादा मजबूत होता है। फैक्ट नंबर 9। न्यूट्रॉन स्टार 1 सेकंड में 600 बार घूम सकता है। वाओ। फैक्ट 10। आपका चीखने का स्पीड कम से कम 100 माइल्स पर आवर होता है।